this time we have two another special guests. They are Shreya Ranjan and Saharsh Ranjan. Yeah, hello everyone. Hi everyone. So what's up guys? How's quarantine going? Huh? Too boring. तुम दोनों भाई बहन कितना झगड़ा और कितना प्यार कर रहे हो साथ साथ? देखो दोनों में से कुछ भी नहीं हो रहा because अच्छा. I am busy working and he is busy okay. with his student council work. Okay. भाई साहब पर इंटरव्यू लेते रहते हैं. He is the CEO of some company. दिन भर मेरा इंटरव्यू लेने का टाइम है. डिस्टर्ब मत करना, मत आना. सहर्ष का अच्छा ये हो रहा है, पूरा मणिपाल लाइफ जा रहा है लगता है. हाँ बस अभी इतना बड़ा गैप आ गया है उसमें. नहीं अब अगस्त से लेटेस्ट डेट आया कि अगस्त से कॉलेज खुलेगा. अगस्त से? हाँ तो वो भी शायद एक्सटेंड ही हो जाए तो पता नहीं. और ऑनलाइन एग्जाम्स होने वाले हैं तो पढ़ाई भी शुरू अच्छा? कर दी. हाँ ये भी देखना था तुम लोग को. ऐसे भी दिन देख लेते. बैड फॉर हिम कि बेचारे का अभी तो शुरू ही हुआ था मणिपाल लाइफ एंड सडनली इतना बड़ा पैकेज आ गया. तो शायद तुम्हारा एक साल हो गया ना? हाँ आई एम इन सेकंड ईयर राइट नाउ. तीन सेमेस्टर्स हो गए. फोर्थ सेमेस्टर चल ही रहा था कि ये सब हो गया. कोई नहीं तो मैं बता दूं, श्रेया आई गेस 2018 में पास आउट हुई थी मणिपाल से, MIT से. हां या 2018 में. और शायद 2018 में सहर्ष गया था. 2019 में सहर्ष गया मणिपाल. नहीं 18 इट्स लाइक वो जैसे निकली मैं चला गया. राइट तू चला गया वहां पे. वैसे हमारे साथ हमारे घोस्ट होस्ट भी है, मिस्टर ध्रुव खन्ना. यो यो यो. हेलो ध्रुव. ये ज्यादा हेलो. ये ज्यादा बोलते नहीं है, ये कम बोलते हैं. आई हैव नोटिस्ड योर प्रीवियस एपिसोड्स ऑफ द पॉडकास्ट. चलो फिर फर्स्ट राउंड शुरू किया जाए. सो श्रेया मैं पहले तुमसे शुरुआत करूंगा. श्रेया यू आर इन आईना, ठीक है? ड्रामा क्लब ऑफ MIT. यस. हाउ वाज इट टू बी अ पार्ट ऑफ आईना? फर्स्ट तुम मेरे को ये बताओ. इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस एंड आई से दिस बिकॉज़ आई हैव ऑलवेज लाइक बिफोर जॉइनिंग मणिपाल I wouldn't call myself an introvert, but मैं बहुत ऐसे extrovert भी नहीं थी. I was somewhere in between, and okay. I think I kind of lacked confidence of going on stage and performing. So I had never thought that you know I'll go to college and join some drama club. That was not like it was not there in my mind at all. But first year में I remember जब ऐसे you know, we used to have those desks at KC, जहाँ पे सारे clubs अपना अपना advertisement कर रहे होते थे. So I remember calling my mom saying कि what should I do? I don't dance. मतलब ऐसा कोई मैंने सीखा हुआ तो नहीं है. So I'm not a trained dancer. I don't sing and I don't know which club to join. So she was like, okay. go explore, देखो कि क्या है क्या नहीं and let's see. So I remember I just signed up for Aina essay. Yeah? Somebody approached me and they were like, "Ki hamara aise drama club hai and I think you can be a part of it." Ye wo karke jaise hota hai wahan. So I signed up. And my only like the experience I had on stage was ki main school mein I used to participate in elocution and all. So I joined ye soch ke ki chalo kuch nahi hoga to try to kar hi sakte ek baar. Uh-huh. So, and I remember I gave my auditions and so just before joining Manipal, I had an elocution competition kiya tha in which I narrated the Krishna ki Chetavani. Okay. So okay. I went for the audition and they were like, kuch bhi, jo bhi tumhare, you have to prepare something and you have to show us. So mere dimaag mein sirf wohi aaya and I did that. And luckily, Aina mein... everybody was like they knew this and unka before every performance before every street play we used to narrate this so sabna aise sun ke mere ko aise laga ki my seniors were very impressed yo isko aata hai waisa and there was one senior Shreya Shravani karke unke khud ke dadar bhi
दादाजी या परदादाजी, ही इज द ऑथर लाइक रामधारी सिंह दिनकर, वो ऑथर है. सो दैट्स व्हेन आई गॉट टू नो. एंड बस उसके बाद फिर सिलेक्शन हो गया. एंड फॉर द फर्स्ट टाइम आई थिंक दे हैड सेलेक्टेड मी फॉर बिट्स गोवा, बट वो हो नहीं पाया फॉर सम रीजन. And then after that there was a very long gap. I didn't know ki even like I didn't know if I am a part of Aina anymore or not. And then suddenly ek bar they approached me ki street play hai, so will you do it? I said okay. So main gayi audition diya and after that it didn't stop. Uske baad to hai my first street play I played Nirbhaya. And that's when I realized that I actually have the capacity of doing something. ऑफिशियल मीडिया बॉडी ऑफ MIT. So yep. I was a writer there in my first year, and second year I became a sub editor. So nice. Part hoke I used to like cover a lot of events. I used to cover the fest, like Revels or Tech Fest jo hota hai. Wo sara cover karta tha as a part of it, and we used to make newsletters and write articles and everything. Because I'm meeting a lot of people, so I got to know more about Manipur through that. Then I was a part of the literary debate and quizzing club. So through that, I've been a part of like debates and multiple writing things, literary. Quizzing was not my part, but literary and debating was something I was into. So I've been a part of that. And then I was a part of Leaders of Tomorrow. It's a club that organizes MUNs and other such events. So I was a part of MUNs. I even participated in them. And in my second year, I even organized one of those. Like there was a Cambiar kind of thing, which was a place where all clubs used to come and advertise. It was organized tomorrow, and I was a part of that public relations team. So I used to picture in a lot of college-related stuff that how everything is working out. And I think at the end of the third semester, it came to me that I should stand for student council. So that was the time I applied for it. And then I got shortlisted for the election process, and I had to stand for the election, and I won for vice president. So now, currently, I'm the vice president of student council, and you have explored a lot in this 3 semesters, I guess. Yeah, I think like mostly because of the club I was a part in, and then I got into council. So you see a lot of, when you are on the council, you see a lot of things from the administration side as well. Mahe and MIT. Okay. So now everything that is happening with Corona situation, and is the whole council who is trying to manage everything. So letters that we receive as well. Like if the college is conducting exams, everyone is saying, why did council agree to this? Now you can't really do anything because that you have to deal with it. But still it's part of the experience, and it's pretty good like knowing these things and being part of such a managerial aspect. So yeah, I'd say experience of these 3 or 3.5 semesters has been pretty good. That's good. That's good. And you should explore more such things actually. Yeah. Because Manipal mein rehna to explore karna to bhai bahut hi acha cheez hai. Matlab itne sare colleges, itne sare opportunities hain, and there are so many places around outside college. So I think it's like Manipal was student hub ban gaya hai. Like there's so many things happening which you can be a part of, explore things. True. So, Shahesh, मैं तुमसे एक बात पूछना चाह रहा था. तुम मतलब अभी नहीं, 2019 के पहले जब श्रेया मणिपाल में थी, तब तुम कभी मणिपाल में गए थे? हाँ हाँ, जब दीदी थी तो I think it was only in third year when I did not go. When दीदी was in first and second year, I used to go to Manipal like 3 or 4 times. तो मतलब तुमने पुराना वाला केसी देखा है. स्टूडेंट प्लाजा बेटर है,
डिफरेंस बिटवीन केसी एंड स्टूडेंट प्लाजा. अगर लाइक दीदी ने केसी देखा है पर दीदी ने एसपी नहीं देखा स्टूडेंट प्लाजा, ठीक है, तो वो मैंने देखा है. SP for us is something else. SP for us is something else. Yeah, sir. That is something else for us. SP बुलाते हैं. That place where like everyone can sit and the number of shops around and you get everything there and उसमें एक वहाँ fountain है जिसे हम बहुत मजाक उड़ाते हैं because उसके same playlists बजते हैं और वो उसके साथ sync में चलता भी नहीं है. So that's one thing that वो usually तब आते हैं जब parents आ रहे होते हैं counseling के समय. वो मैं पूछने वाला था कि वो कब बचते हैं. वो मैंने आज तक बचते हैं. मैं वो तभी बचते हैं जब counseling process होता है. हाँ, मतलब मैं मणिपाल गया हूँ अपने कॉलेज खत्म होने के बाद. मैं लगता है दो बार मैंने मणिपाल गया हूँ, ठीक है. मैंने कभी नहीं देखा है वो फाउंटेन को या जो भी सिंह बोल रहे हो तुम, वो कभी कुछ नहीं देखा है. मैं स्टूडेंट्स को भी नहीं देखता हूँ वहाँ बैठे हुए, पता नहीं क्यों. ये यूजुअली लाइक मॉनसून के समय तो बंद कर देते हैं, बट आई रिमेम्बर लाइक लेटली जब अभी कोरोना के पहले बंद हो रहा था, इन्होंने बहुत बार उसको ऑन किया था. ओके. और पर ऐसे भी फिर तो वाटर क्राइसिस हो जाता है तो उतना पानी वेस्ट नहीं होता. श्रेया, तुम कुछ उस बयान करना चाहती हो? सी, द डेफिनेशन ऑफ ब्यूटी इज डिफरेंट फॉर डिफरेंट पीपल. ओके, फॉर मी द सिंपलिसिटी ऑफ केसी दैट attracted everybody. Yep. For them maybe like you know ab to 4 saal mein bhi generation gap aa gaya hamare beech mein. He's like a student plaza is very beautiful. It's not to that also not student plaza, that is SP for them. SP, yeah. SP for us. Like it's Manipal actually is not the same anymore. It's like Manipal, yeah. The upgraded version of Manipal. देखा भी जाए तो फॉर एग्जाम्पल जब दीदी थी तो आई वेंट टू मणिपाल अ लॉट ऑफ टाइम. देयर वाज अ वेरी सिंपल लाइफस्टाइल, नो, एंड एवरीथिंग वाज वेरी सिंपल. कोई हाईफाई उतना, मतलब बच्चे होते थे हाईफाई बट बाहर ऐसा नहीं होता था. बट अब अ लॉट ऑफ थिंग्स हैव चेंज्ड और विद दैट लाइक इवन द क्राइम रेट हैज चेंज्ड एंड यू नो देयर आर मल्टीपल लाइक थिंग्स थेफ्ट रिपोर्टेड एंड दिस ऑल हैज कम विद द you know upgradation that Didi is talking about. Yeah, I think jab bhi there is commercialization these things will happen. True. That's true. Girls would convince you to come to Manipal, but actually we already, kyunki Didi wahan thi, to main already bahut kuch dekh chuka tha Manipal ka and I already like the ambience aur jo Didi ne sab iske bare mein bataya tha. So when I had to like select colleges kind of things, तो लाइक मुझे यही लगा कि मैंने और किसी कॉलेज का एक्चुअली उतना अप्लाई नहीं किया अपार्ट फ्रॉम जेई. इट वाज जस्ट एमआईटी एंड बिट्स आई थिंक. सो एमआईटी वाज ऑलवेज देयर इन द लिस्ट एंड व्हेन आई गॉट इन आई वाज लाइक कम ऑन इट्स टाइम दैट आई गो देयर. हां, व्हेन ही गॉट इट ही वाज आई वाज लाइक हां ठीक है जाओ एंड देन ही वेंट टू कॉलेज. हां ठीक है जाओ एंड ही लाइक ही वेंट देयर एंड एवरीबॉडी हु न्यू मी यूज्ड टू कम टू हिम एंड बी लाइक कि अरे तुम श्रेया रंजन के भाई हो ना एंड ही यूज्ड टू इन कैश दैट सो मच. अपने दोस्तों को लेकिन आज चलो एक राज खुलवाते हैं शर्ट सर्च. कोई डीटी डीटी गया नहीं, मतलब बहुत सरप्राइजिंग लगता है लोगों को, बट मैं डीटी आज तक गया नहीं. आई नो it's a very unpopular opinion but I don't like DT at all. main shayad 4 saal mein 3-4 baar gayi hongi. So what was your favorite place matlab DT ke alawa? My favorite place was Egg Factory. I used to dine there. wahan pe main breakfast lunch dinner sab karti thi. So if you had to find me bas Egg Factory aa jao, you find me there. And what's your favorite place? I think एक तो Egg Factory तो है, like at any time we go there. And then after like Didi left, they came this restaurant called Laughing Buddha, which is my favorite. It's a Chinese place if you know about it.
सो दैट वन ऑफ दिस पीपल लाइक हमारे फ्रेंड्स के लिए वो हमारा मेस है कि जब भी कुछ नहीं मिला तो लाफिंग बुद्धा तो चले ही जाएंगे इज दैट गे सो इट्स वन ऑफ दोस प्लेसेस दैट वी ऑलवेज गो सो श्रेया अभी तुमने बोला कि जब तुम मणिपाल गई फर्स्ट ऑफ ऑल व्हेन तो तुम्हें ना तो अच्छी तरीके से एक्टिंग आती थी ना डांस ना सिंगिंग बट स्टिल हम लोगों ने तुम्हें देखा है गाना गाते हुए एक्टिंग करते हुए मैंने तुम्हारा एक प्ले देखा था है वदन काफी अच्छा प्ले था वो थैंक यू शुक्रिया तो उसमें तुम गाना गा रही थी उसमें तुम्हारा गाना का भी सीन था उसमें बहुत अच्छी एक्टिंग की तुमने तो मतलब ये चेंज कैसे हुआ मतलब सो आई थिंक आई एम लाइक जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स बट मास्टर ऑफ नन बैठे-बैठे मैं गाना गाने लगती हूँ बट इट्स नॉट लाइक कि मैं कोई बहुत अच्छा गाती हूँ वैसा नहीं है दैट वाज द केस बिफोर आई जॉइंड डायना हाउस वंस आई जॉइंड द क्लब आई सॉ एवरी मेंबर ऑफ द क्लब दे एनग्रॉस्ड विद व्हाट दे वर डूइंग लाइक अगर एक्टिंग करनी है इस लेवल का उसमें परसिवियरेंस डालते थे इस लेवल का उसमें थॉट डालते थे आई थिंक इट्स द एनर्जी व्हिच चेंजेस यू सो यू आल्सो वांट टू बी यू आल्सो वांट टू बी द बेस्ट ओवर देयर एंड यू वांट टू बी द बेस्ट वर्जन ऑफ यू व्हेन यू ऑन स्टेज एंड ऑल बिकॉज़ ऑफ द कोलैबोरेशन दैट यू डू विद योर टीम मेंबर्स व्हाट योर सीनियर्स गाइड यू थ्रू एंड everything that you know like I remember hamara jo practice sessions bhi hota tha it was so intense and it was so like there was so much to learn from everybody I think that's what really pushes you to give your best yeah, I think haan see that's why I used to say this to everybody you know ki लोग एक्टिंग मतलब हम लोग आईना में हैं एंड वी हैव आर्टिस्ट क्लब्स आल्सो बट आई थिंक एट द एंड ऑफ द डे वी आर ऑल आर्टिस्ट्स एंड आई डोंट थिंक यू कैन लिमिट आर्ट और एन आर्टिस्ट टू अ पर्टिकुलर ग्रुप एग्जैक्टली बिकॉज़ मेरे को याद है एक इंसिडेंट हम लोग वीआईटी गए थे ठीक है वीआईटी में आईना भी गई थी अदा भी गई थी कलामंश भी मैं लेके हम लोग लेके गए थे तो मेरे को याद है कि हमारा परफॉर्मेंस सबसे पहले था मतलब हम लोग तीनों के कंपैरिजन में हमारा सबसे पहले था फिर अदा का था फिर आईना का था और हम लोग शायद फिफ्थ या सिक्स्थ टीम होंगे जो परफॉर्म करने वाले होंगे ठीक है अब सभी लोग आ गए जब कलामंच परफॉर्म करने कर रहा था तो अदा की टीम पूरी आ गई आईना की टीम पूरी आ गई और हमें सपोर्ट कर रही थी ठीक है सेम हुआ जब अदा परफॉर्म करने गई कलामंच एंड आईना दे बोथ सपोर्टेड द अदर एक्टर्स तो ये चीज था कि क्लब में तुम लोग डिफाइन नहीं कर सकते हो एक आर्टिस्ट को एंड वो चीज होता था मतलब हम लोग मेरा अदा के लोगों के साथ भी बहुत अच्छा कांटेक्ट है मेरा आईना के लोगों के साथ भी बहुत अच्छा कांटेक्ट है सेम विद यू गाइस एज वेल तो ये चीज था यार मतलब बहुत अच्छा लगता था मुझे याद है मैंने अभिनव ग्रोवर के साथ काम किया था बहुत तरीके से समझाते थे अभिनव ग्रोवर और ऐसा नहीं है कि किसी को कुछ ये कर रहे हैं वो साथ में बैठा के साथ में समझाते थे कि तुम ये गलती कर रहे हो तुम ये सही कर रहे हो तुम ये तो बहुत ही ज्यादा गलती कर रहे हो तुमको ये सुधारनी है तो ये चीज अच्छी अच्छी थी कि अभिनव ग्रोवर भैया में तो ये ग्रोवर ग्रोवर पूरा सीन कर जाओ और वो एक कोई ऐसी मूवमेंट तुम्हारी पकड़ लेंगे जो कि तुमने सोचा भी नहीं था कि नोटिस हुआ होगा एंड ही विल बी लाइक वो जो मूवमेंट था ना वो गलत था सो एक्सपर्टीज लेवल कुछ अलग ही है इवन ध्रुव भी मुझे याद है ध्रुव भी एक्टिंग करना शुरू किया था यार ध्रुव कोई अपना स्टोरी बताया मेरे को छोटा सा इंसिडेंट याद है रिवेल्स का टाइम था फर्स्ट ईयर में हम लोग परफॉर्म कर रहे थे कलामंच के साथ ही एंड 17th ब्लॉक में मैं रहता था ओके और सुबह-सुबह मैं देख रहा हूं 6:30 बजे अराउंड कोई खटखटा रहा है दरवाजे से और मैं देख रहा हूं खोल के तो वेणु माधव है फिर वहां पे खड़ा हुआ ओ बंदा मैं देख रहा हूँ फिर ऐसी और 4-5 डोर्स पे जा रहा है हम लोग सबको कलेक्ट कर रहा है गैदर कर रहा है एंड मेक श्योर कि सुबह हम प्रैक्टिस करें भाई यार नॉट ये एक रिवर्स एज अ जोक क्योंकि काफी टफ कंपटीशन होता है वहां पे
तो बस यही छोटा सा इंसिडेंट याद है भाई कि डेडिकेटेड काफी रहते थे, काफी काफी मुझे याद है। मेरा लास्ट स्टेट पे परफॉर्मेंस था रेवल्स का, और मेरे पैर में कुछ चोट लग गई थी मुझे नाखून में, और बहुत ज्यादा दर्द था, और जस्ट एक दिन पहले प्ले के एक दिन पहले, और मैंने परफॉर्म किया था, और सारे एक्टर मतलब अदा आईना और बाकी जितने लोग भी थे, वो लोग ने आके मेरे साथ बोला कि ब्रो यू डिड वेल। तो वो एक आर्टिस्ट को चाहिए होता है कि यार लोग भले ही मैं ना जीतूं कंपटीशन, बट एक आर्टिस्ट को ये चाहिए कि लोग उसकी तारीफ करें, कोई तुम्हारे एफर्ट को अप्रिशिएट कर रहा है, दैट इज आई थिंक द बेस्ट फीलिंग इन द वर्ल्ड। हां चलो फिर लेट्स एंड दिस ऑन दिस नोट। श्योर यस ओके श्योर यस आई होप तुम्हें मजा आया। थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर कमिंग ऑन द शो। I hope you guys loved it, and I hope you guys stay safe. You too. Yeah, both of you. Take care of yourselves and your family too. And come to Ranchi and then we'll meet. Yeah, okay? I hope we can. Oh, by the way, childhood. Yeah, we are childhood friends. हम लोग बचपन में neighbors थे, I guess. बहुत अच्छा था वो time भी यार. खेलते कूदते थे. वही मैं शहर से, I guess, बहुत सालों बाद बात कर रहा हूँ. हाँ मणिपाल में मैंने बात, जब तुम मणिपाल गए थे तब तुझे मैंने ऑल द बेस्ट विश किया था, उसके बाद मुझे लग रहा है अभी बात हुआ है। नाइस यार, थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू, बाय बाय, प्लीज स्टे सेफ, टेक केयर, बाय, गुड नाइट। तो काफी अच्छा लगा मुझे मणिपाल में रांची के लोगों से मिलके, और ऑब्वियसली इतने टैलेंटेड लोगों के साथ तो पॉडकास्ट करना ही पड़ेगा। सो goodbye, stay safe, peace.